Hi you guys, welcome back to my channel. So if you're new to this channel, hi, my name is Aditi Verma and I'd be really grateful if you could take a moment and subscribe to my channel below. So this is the second part of my Ooty vlog and I hope you enjoy the first part of it. अगर आपने नहीं देखा है तो I'll link it here और please आप देख लेना here or here, I don't know. Please देख लेना and then you can continue watching this. This is the third day और अभी हम आज हमारा प्लान आज बहुत लेज़ी मॉर्निंग हुई है, बहुत ही से टायर्ड फीलिंग आ रही है, सब मन कर रहा है सो जाए बस. बट वी हैव अ लॉट टू कवर. हमें कन्नौर घूमना है, आज हमें न्यू होटल में चेक इन करना है. सो देयर इज़ अ लॉट ऑन आवर प्लेट टुडे. अभी हम सिर्फ ब्रेकफास्ट करके आ गए हैं, अब हम तैयार होकर बस चेकआउट करेंगे ऐसे एंड देन वील गो टू द नेक्स्ट होटल. आफ्टर दैट वी गोना गो टू बोटानिकल गार्डन एंड देन वी आर मूविंग अहेड टू वी गोना मूव अहेड टू कन्नौर. सो लेट्स सी हाउ इट गोज़. अभी बहुत ही इट्स ऑलरेडी 11:30 और हमें निकलना है काफ़ी जल्दी ताकि हमें चेकआउट करने का टाइम मिल जाए और चेक इन करने का टाइम मिल जाए. सॉरी बट लेट्स सी कैसा जाता है. इट्स टू टाइम. बहुत ठंड हो रही है बहुत ज़्यादा और हवा तो ऐसे चल रही है बट थैंक गॉड धूप है सो इट्स गुड. एनीवे वील गो गेट रेडी एंड देन आई सी यू एंड वी रेडी. और अब हम जा रहे हैं. अब नाउ वी फाइनली लीविंग. हमने सामान निकलवा दिया है, पेमेंट्स वगैरह हो गई है, चेकआउट हो गया है. वी जस्ट केम बैक टू गेट आवर पिक्चर्स क्लिक एंड नाउ वी लीविंग. अभी हमने न्यू जो होटल बुक किया है उसमें जा रहे हैं, सामान रखेंगे. आई विल शो यू अराउंड वहाँ पे एंड देन वील गो आउट. हमने लंच ऑलरेडी पैक करवा लिया है सो वील हैव इट ऑन अ वे क्योंकि बहुत देर लग जाती है और हम लोग ऑलरेडी लेट हो चुके हैं बिकॉज आई थिंक इट्स 1:30 नाउ. या सो लेट्स गो and it's a bye bye to this beautiful place. So guys, हम अभी आए थे डॉल्फिन नोज पॉइंट देखने के लिए जो कि अप्रॉक्सीमेटली उस साइड है बट हम फिर वापस मुड़ के आ गए बिकॉज बहुत ज़्यादा ट्रैफिक था. 1 किलोमीटर का रास्ता बचा था बट इतना ज़्यादा ट्रैफिक था कि वो सो डाउन और हमें बहुत भूख लग रही थी और हम अटक जाते अगर थोड़ी देर और रुकते तो हमने यू टर्न लिया और हम आ गए. अब हम जा रहे हैं लंच करने और हमारा कन्नौर आने का एक सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये था कि हमें कपूर एंड सन्स का जो रिजॉर्ट था जो आले भट्ट वाला था हमें वहाँ जाना है और अब हम वही ढूंढ रहे हैं. अब हम वो ढूंढ के वहाँ जाएंगे एंड मेरे को वहाँ पे शूट करवाना है. वहाँ पे से अच्छी अच्छी पिक्चर्स लेनी है. वहाँ पे मुझे देखना है कि क्या कैसा है वो. सो दैट वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट. आई होप हमें मिल जाए बट लेट्स सी. आई विल जस्ट शो यू यहाँ पे कैसा व्यू है. हम डॉल्फिन नोज तो नहीं जा रहे अब. इट्स जस्ट आई थिंक हायर पॉइंट जहाँ पे ऐसे पिक्चर्स क्लिक करने का एरिया है तो ठीक है यहाँ से भी एक अब चल लो यार ट्रैफिक है बहुत ज़्यादा. सो दिस इज़ हाउ दिस प्लेस लुक्स लाइक. हमें फाइनली मिल गया है वो रिजॉर्ट जहाँ पे रहते थे कपूर एंड सन्स, जहाँ पे कपूर एंड सन्स की मेन शूटिंग हुई थी. तो ये है ला बेलवी करके एक रिजॉर्ट और काफ़ी बड़ी जगह पे है. बहुत सारे लोगों को यहाँ पे नहीं पता है इस जगह के मतलब कि यहाँ पे शूटिंग हुई थी करके बट वी फाउंड इट ऑन गूगल कि यहाँ पे हुई थी एंड हमने एड्रेस निकाला और फिर हम यहाँ पे आए हैं. अच्छी खासी भीड़ है, नॉर्मल रिजॉर्ट है, लोग रह रहे हैं यहाँ पे. लेट्स सी कैसा है. हम उस साइड जा रहे हैं जहाँ पे शूट हुआ था. सो हमें वो एरिया फाइनली मिल गया और ये रहा वो घर जहाँ पे सिद्धार्थ मल्होत्रा और उसकी फैमिली रहते थे. कपूर एंड सन्स का मेन घर. हमारी एंट्री उस साइड से है तो हम देखते हैं एंट्री मिलती है कि नहीं. और यहाँ पे था वो जहाँ कार पार्क करते थे. यहाँ पे उनके दादू की बर्थडे पार्टी हुई थी एंड दिस वाज द प्लेस. हमने यहाँ पे बहुत सारी पिक्चर्स क्लिक कर लिया. अब हम निकल रहे हैं और एंट्री लेते हैं उस साइड से. ये है वो एंट्री वाली जगह. लेट्स से एंट्री मिलती है नहीं बट वी गोना ट्राई नेवरदलेस. तो हमें एंट्री तो नहीं मिली है बट हम बाहर से देख के आ गए. हमने काफ़ी कुछ देखा. ये रूम अराउंड एंड इट वाज प्रीटी. नाउ वी गोना लीव. हमने पहले होटल का चेक इन नहीं किया था बिकॉज बहुत सारा ट्रैफिक था और हम उस साइड नहीं जा पा रहे थे तो हमने सोचा सीधा कन्नौर आ जाते हैं. गाड़ी में ही सामान था. नाउ वी गोना गो चेक इन हमारे होटल में. वी गोना हैव वहीं पे डिनर और वहाँ पे कुछ ऐसे गाला नाइट सॉर्ट ऑफ है. सो लेट्स सी. सो गाइस हम आ गए फाइनली अपने न्यू होटल में और हमने चेक इन कर लिया और हमने रूम भी देख लिया है
इट्स नॉट लाइक प्रीवियस वाला रिजॉर्ट जैसा रिजॉर्ट, बट इट्स प्रिटी नाइस. एंड हमने रूम देख लिया, हमने रूम चेक इन मतलब रूम वगैरह सब एंटर कर लिया है. बट नाउ आई विल शो यू हाउ द रूम लुक्स. इट्स छोटू सा कोजी सा रूम, बट इट लुक्स प्रिटी. एंड यही सबसे फैंसी पार्ट, आई एम नॉट सीन दिस कहीं पे. Here is the mirror, here is the washroom. Washroom थोड़ा सो है तो इतना कुछ दिखाने वाला नहीं है वहाँ पे. But anyway, it's one night. And there's a bed. सबसे prettiest part I'll show you is the view from here. This is the balcony area जहाँ पे sitting area है. And look at the view. सबसे best part होगा यहाँ से sunrise. और हमारे यहाँ पे आज गाला नाइट डिनर सॉर्ट ऑफ होने वाला है. So let's see how it goes. And I'm gonna go take a quick nap. और फिर हम जा रहे हैं रेडी होके नीचे गाला नाइट के लिए. Bye. And I'm back and it's been quite some time. It's already New Year, so happy New Year you guys. I hope you have a great year ahead. And हम लोग वापस आने के बाद काफ़ी देर सोए, 2-3 घंटे सो गए थे. Then we got ready. फिर हमने लंच किया. आउटफिट आई डोंट थिंक अभी दिखेगा और मैं रूम में जाकर दिखाती हूँ. हमने डिनर किया, लंच नहीं सॉरी डिनर किया, जो बहुत अच्छा था. एंड देन ऊपर से थोड़ा सा ऐसे डीजे वीजे का सीन था. वी वेंट देयर, वी गॉट सम वाइन्स और हमने वो पिया. नाउ वी गोना गो बैक टू आवर रूम. थोड़ी पिक्चर्स वगैरह क्लिक करेंगे क्योंकि हमें टाइम नहीं मिला था. हम सो गए थे, हम बहुत लेट हुए रेडी होने में, तो वी मिस्ड ऑन टू अ लॉट ऑफ थिंग्स. हम जल्दी जल्दी पिक्चर्स क्लिक करेंगे, देन वील सी हाउ इट गोज. बट नाउ आई विल सी यू टुमारो व्हाइल वी बी लीविंग. So bye for now and happy new year. Have a great year. Bye. And this is my OOTN. मैंने इसे satin dress खरीदी थी शॉप डिरीज से. I'll put the handle here. मैंने ये नेकलेस पहना है क्यूट सा LV का. This is from Aloha. इसका also I'll put the Insta ID यहाँ पे. And this is my dress. बहुत pretty लग रही है. और ये यहाँ पे वाइन पीने में बिजी है और ये सोने में बिजी है. हम प्लम केक खाने वाले हैं एंड देन वील गो ऑफ. हम थोड़ा सा नाचेंगे रूम के अंदर ही एंड देन इट्स हैप्पी न्यू ईयर नाइट. बाय, हैव फन एंड हैव अ ग्रेट ईयर अगेन.